हाय, मैं हूँ मलिष्का एंड आई एम मीटिंग यू इन द थर्ड मंथ ऑफ 2020. और तीन ही महीनों में कितना कुछ नहीं हो गया. इनमें से सबसे डरावनी चीज़ जो अब मानी जा रही है वो है कोरोना वायरस, विच इज़ इन सम वे ब्रिंगिंग द वर्ल्ड टुगेदर विद आर क्वेश्चंस, विद आर डाउट्स, विद आर फियर्स. एंड आई थॉट हु बेटर देन एन एक्सपर्ट टू आंसर योर क्वेश्चंस. हमने आपके सवाल जमा कर लिए हैं और मेरे साथ है डॉक्टर ओम श्रीवास्तव. आई एम सो ग्लैड टू हैव हिम हियर. डॉक्टर ओम श्रीवास्तव जो हैं जसलोक अस्पताल के हैं एंड ही इज़ द डायरेक्टर ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ इन्फेक्शियस डिजीजेस. नाम में ही इतना भारी भरकम है, यू फील लाइक ही वुड नो एवरीथिंग एंड ही डज. सो डॉक्टर, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम. Hi Malishka, thank you. Thank you very much. We're going to do a quick rapid fire. We're going to try as much as possible for you to answer these questions that people are asking. For example, coronavirus ke aane ke baad bade sare myths, bade sare kathinai, bade sare difficulties wale sawal. Like for example, we've told them how you should not cough and sneeze in people's faces. This is regularly bhi aise hota. But I want to ask you, कि अगर मुझे खांसी और सर्दी है तो मुझे कैसे पता होगा कि ये खांसी और सर्दी इज नॉट द खांसी और सर्दी जो मुझे तीन बार हुआ है पिछले साल में. इज देयर अ डिफरेंस बिटवीन अ वायरस और कोरोना वायरस वाली खांसी? या सो ऑन सिम्टम्स अलोन इट इज इम्पॉसिबल टू से कि किस वजह से आपको ये सिम्टम्स हो रहे हैं. बट एज अ जनरल रूल ऑफ द थंब एंड दैट हैज टू बी इंटरप्रेटेड इंडिविजुअली, एज अ जनरल रूल you will know what are the symptoms that come to you when you have a common cold that you've had in the last maybe a year's time. Mm-hmm. That set of features and this set that you're having now, is there a difference? Ji. Okay. For instance, if when you get a cold, do you have a crippling headache? Do you have a crippling body ache? Is your throat so badly affected that you can't speak for 4 or 5 days? If this is a regular feature of the cold that you experience maybe twice, maybe thrice a year, this year, if you are experiencing a different set of features, that is the time for you. You need to be discussing this with your doctor and not making your own diagnosis. Please do not go to, you know, the University of WhatsApp and the kind of doctors that we get most worried about is internet trained doctors. जी. So वो ना करके अपने डॉक्टर से आप राय लीजिए, सलाह लीजिए और जांच करवाइए. अगर जो आपके लक्षण जो हैं वो पिछले साल से या आपको जो आम तौर से लक्षण होते हैं उनसे फर्क है. मुझे दो सवाल आपके इस जवाब से ही आए एंड आई माइट फॉरगेट इट एज आई स्पीक. वन इज दैट व्हाट आर द क्रेजीएस्ट मिथ्स जो आपने सुने हैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के थ्रू स्प्रेड होते हुए दैट यू वांट टू बस्ट स्ट्रेट अप. या लेट्स स्टार्ट विद दैट. यू आर गोइंग टू गेट रिड ऑफ कोरोना वायरस इफ यू ड्रिंक एल्कोहल. यू आर गोइंग टू गेट रिड ऑफ कोरोना वायरस इफ यू हैव तुलसी और हल्दी और गार्लिक और जिंजर. Number of other things. Yes. Mm-hmm. So while there is some merit, of course, there is some merit because we've been following these things traditionally. Mm-hmm. This is not a cure for coronavirus. If you're looking for a cure right now, there isn't one. There isn't one. There isn't one which is scientifically proven. There are a number of things that are being evaluated and that we'll probably know in the next maybe, who knows, until even tomorrow morning. There are a number of things that are being evaluated, but we don't have something which you can say, okay, have you got coronavirus? This is a cure for coronavirus. So right now we're all walking on a tightrope. There are very few things that we know, which is basically hygiene maintain karein. Don't touch your face, especially fluids. I should say one more thing here. Ji. Coronavirus is nowhere close to being as aggressive or as deadly as some of the other outbreaks that we have seen in the last 10 years. Ji. You know, whether it is the SARS or the MERS or Ebola or Zika virus or even H1N1. All of these viruses up until now show a much larger mortality as compared to the coronavirus. So even if you were to get the infection, it does not necessarily mean that you will need to be hospitalized or you'll need to go to an intensive care unit or that you are going to, you know, succumb. It does not mean that. Basically, in other words, ki death is not a certainty. Death nischay nahi hoga isme. Magar hum bahut dare hue hain. Why are we so scared? Kya hai iska parinam jisse humko itna darna chahiye ya phir? Chinta ka to koi, matlab koi role hi nahi hai isme. आपको ये ज़रूरी है जानना कि आपका सिस्टम क्या है, आपके शरीर में अगर कोई दिक्कत है तो उसका कैसे आप इलाज करते हैं और आपके सिस्टम में जो नई तकलीफ़ें हैं उनको ना कि आप खुद से इलाज करें, आप अपने करीबी अस्पताल या अपने डॉक्टर से संपर्क करें, उनसे अपनी बात पूरी तरीके से बताएं और अगर जाँच की ज़रूरत है तो जाँच करा लें और अगर इलाज की ज़रूरत है तो इलाज करा लें. मगर अलावा इसके अगर आपको चिंता हो रही है तो शायद इसलिए है कि आप उन चीज़ों पर विश्वास कर रहे हैं जो
आधुनिक या साइंटिफिक नहीं है और जो उन जगहों से आ रही है जो एस्टैब्लिश नहीं है. ओके, विच मींस गार्लिक एंड फिनाइल तो आर आउट ओनली. व्हाट अबाउट विटामिन सी और बाकी विटामिन्स जो लोग बोल रहे हैं कि मैं खा लेती हूँ ठीक हो जाऊंगी या फिर नहीं होगा? तो फिनाइल के बारे में तो मेरे ख्याल से कोई एविडेंस नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है. गार्लिक और बाकी चीज़ों जो आपने कही ज़रूर है, मगर मैं आपसे फिर बताऊं, आप विटामिन सी आपको किस डोज में आपको खाना चाहिए, उस डोज में आपको कब आकर के आपको फ़र्क पड़ेगा, ये सारी चीज़ें करने का एक तरीका होता है. इसका एक देर इज़ अ साइंटिफिक वे जिसमें आपको ये पता चले कि जो आप खा रहे हैं, जो आप ले रहे हैं, उसमें आपको कितना असर पड़ा, उसमें आपकी इम्यूनिटी कितनी बढ़ी. मगर मैं आपसे फिर बताऊं कि इम्यूनिटी ऐसी नहीं है कि आपने आज काम करना शुरू किया तो हफ्ते भर के अंदर आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपकी इम्यूनिटी 3 गुना 4 गुना 5 गुना हो गई है. उसको वहाँ तक पहुँचने के लिए एक तरीका होता है, उसकी जाँच होती है और उसको थोड़ा समय लगता है. तो ज़रूर खाइए, जो चीज़ें आपने पूछी मलिष्का उसमें ज़रूर खाइए, मेरे ख्याल से कोई नुकसान नहीं है, लेकिन ये कोरोना वायरस का इलाज नहीं है. ओके, आई हैव जस्ट नोटिस दैट इन दिस कन्वर्सेशन मैंने कितनी बार यू नो इट्स डिफिकल्ट टू नॉट टच योर फेस एंड इज दैट द ओनली रीजन वी आर सेइंग, ताकि मतलब हमें पता नहीं कि कितने सर्फेसिस पर कोरोना वायरस अगर है तो. ना सिर्फ कितने सर्फेसिस पे, जिस सर्फेस पे आपका हाथ रखा हुआ है उसको दिन में कितने लोग छुएंगे, कितने बार छुएंगे, उनकी हाइजीन कैसी है, इसमें आप ये सारी चीज़ें तो आप रोक नहीं पाएंगे. इससे कहीं अच्छा है कि आप डिस्टेंस रखिए अगर हो सकता है तो, और जो सर्फेसिस आप छू रहे हैं उनको आप जितने बार दिन में साफ़ कर सकें अल्कोहल से या जो चीज़ें डीकंटामिनेट करती हैं, जिनको डीकंटामिनेशन कहा जाता है, आप अगर वो कर सकें तो ज़रूर कीजिए. बेसिकली योर फोन कैन बी अ बिग, नॉट जस्ट योर फोन, सिर्फ फ़ोन ही नहीं, आप जहाँ से आ रहे हैं जो डोर नॉब है, जो डोर हैंडल है, जो लिफ्ट का बटन है, जो मोबाइल फ़ोन है, जो आपकी गाड़ी का दरवाज़ा है, जो आप कप से कॉफ़ी पी रहे हैं जी, जो माइक आपने इतने ध्यान से आप उसमें बात कर रहे हैं, ये सब वो बहुत दे आर वेरी स्मॉल नंबर ऑफ थिंग्स दैट कैन कैरी द वायरस, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए. डॉक्टर मेरी सिर्फ एक दरख्वास्त है, जल्दी से इसका इलाज ढूंढो, कोई मुंह इतने देर ना हाथ नहीं. मैं आई एम अ कंपल्सिव हैंड वॉशर, आई डोंट वॉश इट. बॉयफ्रेंड्स को कौन समझाएगा, पतियों को कौन समझाएगा? डॉक्टर इससे पहले आप हाथ धोया करते थे बहुत ज्यादा, आप डॉक्टर हैं, चलिए मेरा हाँ मैं धोया करता था. सच अ गुड मैन, योर वाइफ इज सो लकी. डॉक्टर आई एम जस्ट सेइंग, वन मिनट ब्लोइंग नोज आल्सो अभी कोई नहीं, मैं करना चाहिए, इनको टिश्यू दे देना चाहिए. आई विल जस्ट गो एंड क्विकली यू नो डू व्हाट आई नीड टू डू. थैंक्स, बट आई वांटेड टू आस्क यू, apart from cough and cold or in this survur, are there any other bodily fluids also that or any other way airborne nahi hai, ye to humne sun liya, magar there is some evidence ke ye baki body fluids mein bhi paya jata hai. Ye feces stool mein jo jin logon ko infection ho gaya tha, infection khatam hone ke baad bhi un patients ke feces mein ye paya gaya hai, na sirf virus magar virus ke tukde bhi paye gaye hain. इसके अलावा इसका भी शुभा है कि शायद यूरिन में ट्रांसफ़र होता है, और भी बॉडी फ्लूइड्स के बारे में जानकारी अभी पूरी तरीके से नहीं है, लेकिन आपके स्वेट में, आपके टीयर्स में, आपके सलाइवा में, इन सब के ऊपर जांच हो रही है कि इन सब में कितनी क्वांटिटी में ये वायरस पाया जाता है. तो इस समय आपको ये आपको मान के चलना चाहिए कि आपके बॉडी फ्लूइड्स को आपको कैसे आप बॉडी फ्लूइड से आप किसी और को रिस्क में ना डालें जब तक कि पूरी जानकारी अपने हाथ में नहीं आती है. ऑल बॉडी फ्लूइड्स गाइस, ऑल बॉडी फ्लूइड्स. व्हाट इज द होल डील विद द मास्क? जब हम एयरपोर्ट जाते हैं आधी पब्लिक ने मास्क पहनी, आधी ने नहीं पहनी है, एंड बोथ आर लुकिंग एट ईच अदर लाइक यू आर अ फूल. व्हाट इज द रोल ऑफ मास्क? सो पीपल आर गोइंग नट्स बाइंग मास्क्स. देखिए, मास्क पहनने की जरूरत आपको सिर्फ 2 या 3 ही सिचुएशन में पड़नी चाहिए. अगर आप अस्पताल में काम करते हैं, अगर आपका संपर्क होता है उन लोगों से जिनको इन्फेक्शन है, जो खांस रहे हैं, छींक रहे हैं, या आपको सिर्फ शुभा है कि इनको शायद इन्फेक्शन है, अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं तो आपको मास्क ज़रूर पहनना चाहिए, इसलिए कि आपको इन्फेक्शन ना हो. दूसरी कैटेगरी है अगर आप खुद इन्फेक्टेड हैं, आपको खुद सर्दी हुई है और आप खांस रहे हैं या छींक रहे हैं, और आपको पब्लिक स्पेस में जाना है, आप कहीं पर काम पर जा रहे हैं, आप बस या ट्रेन लेकर के जा रहे हैं, या आप एक क्राउडेड प्लेस में हैं जहाँ पर आपका संपर्क बाकी लोगों से होने वाला है, अगर आपको इन्फेक्शन है या आपको लगता है कि इन्फेक्शन हो रहा है, शुरू हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, तो आपको मास्क पहनने की ज़रूरत है. अलावा इसके, इन दोनों सिचुएशंस को ब्रॉडली छोड़ करके,
आप एज अ कॉमन मैन, आपको मास्क पहनने में आपको कोई एडवांटेज नहीं है. आप अगर आप हाई रिस्क में आपको लगता है कि आप रिस्क ज़्यादा है, तो आप जानकारी लेकर के, राय लेकर के तभी मास्क पहनिए. मगर एज अ कॉमन मैन जो सड़क पे चल रहे हैं, जो आमतौर से काम कर रहे हैं, उनको मास्क पहन करके कोई एडवांटेज नहीं है अगर आप इन तीनों सिचुएशंस में नहीं है तो. Okay, so guys, please get that straight and stop holding those masks. It's not helping you in any way. In case you just, I think it's एक साइकोलॉजिकल वो एक कम्फर्ट ब्लैंकेट बोलते हैं ना, वो है. तो इट्स ओके इफ आई वेयर इट, मेरे को नुकसान हो सकता है मास्क पहन के? देखिए ऐसा है कि देर आर दो सिक्रीशंस जो आपके नाक से मुंह से आएंगे. वो मास्क जो आपने पहना हुआ है दिन भर में, समझिए आपने 4-6 घंटे मास्क पहना, उस मास्क को आपने रिस्पॉन्सिबली डिस्पोज नहीं किया, तो वही इन्फेक्शन आप और लोगों को दे रहे हैं. तो अगर आप मास्क पहन रहे हैं तो पहले तय कर लीजिए कि आप इस सिचुएशन में है क्या जिसमें या तो आपको नुकसान नहीं हो रहा है और वो मास्क पहनने से बाकी लोगों को नुकसान नहीं हो रहा है. आप ये तय कर लें, उसके बाद आप मास्क पहनना चाहें ज़रूर पहनिए. बट लाइक आई सेड, ये सारी चीज़ें यू नीड टू डू आफ्टर हैविंग ऑल द इन्फॉर्मेशन. आपको सारी जानकारी होनी चाहिए. इट्स इम्पॉर्टेंट टू बी अवेयर बट नॉट अलार्म्ड. ओके, ये ज़रूरी है. सॉरी मनुष्का, नो इट्स इम्पॉर्टेंट, ये ज़रूरी है कि आप चिंता में ये सब चीज़ें ना करें, क्योंकि चिंता का तो कोई रोल नहीं है. आप वो सारी चीज़ें करें जिसमें आपको जिम्मेदारी से आप इन्फेक्शन, या अगर आप तो अगर आपको हो गया है तो आप किसी को ना दें, और अगर आपको लगता है कि होने का चांस है तो उसमें आप प्रोटेक्ट करें. ग्लव्स का क्या रोल है? आई सॉ समवन इन द लिफ्ट आज, वो ग्लव पहन के नहीं. उसका रोल उतना ही है जिसके आपको आपको शायद थोड़ा सा इत्मीनान हो जाएगा कि ग्लव पहनने से मैंने अपनी अपनी थोड़ी सी सुरक्षा कर ली है. ग्लव पहन करके अगर आप वो सारे सर्फेस टच कर रहे हैं जिनमें बाकी लोगों का कॉन्टैक्ट होएगा, तो ग्लव पहन करके आप नुकसान कर रहे हैं, कोई फायदा नहीं करेंगे आप. डॉक्टर प्लीज प्रॉमिस मी, जब आप यहाँ से वापस अस्पताल जाएंगे, समवेयर इन अ पीटरी डिश यू आर गोइंग टू लुक एट दिस वायरस एंड वैक इट एंड फिगर इट आउट. प्लीज प्रॉमिस, आई प्रॉमिस यू ऑन रिकॉर्ड, आई एम प्रॉमिसिंग यू कि मैं करने वाला हूं. आप देखने वाले हैं कि क्या हो सकता है इसका. आई जस्ट हर्ड डॉक्टर टेल समबडी, आई कैन कंफर्म ही डज नॉट हैव द कोरोना वायरस. हाउ मेनी केसेस हैव वी सीन इन मुंबई सो फार, या फिर सब्जेक्ट, नॉट केसेस बट सस्पेक्टेड? देखिए इसमें आपको मैं दो बातें बताना चाहता हूँ. बहुत सारे, फॉर इंस्टेंस कोई एक शहर से आया, एक देश से आया जहाँ पर ये वायरस है, ये ज़रूरी नहीं कि क्योंकि आप उस देश से आए, आपका ट्रैवल हिस्ट्री है, आपको हल्का सा बुखार है, ये ज़रूरी नहीं कि आपको ये वायरस है. ये ज़रूरी है जानना कि ये वायरस अगर है तो इसका प्रेजेंटेशन जो है वो आपको हो रहा है कि नहीं हो रहा है. इसमें ये भी ज़रूरी है कि जो आपका इलाज कर रहा है, जो डॉक्टर आपका इलाज कर रहा है, या जो डॉक्टर आपसे राय दे रहा है, वो ये समझे कि अगर आपको लगता है कि ये वायरस नहीं है तो इसमें आप टेस्ट करा लीजिए. टेस्ट अगर नेगेटिव आया तो उस शख्स को, उस आदमी को, या लड़के को, लड़की को, आप अपनी नॉर्मल ज़िंदगी जीने दीजिए. बख्श देना वो ज़रूरी होता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें एंग्जाइटी में, जो जैसे मैं थोड़ी देर पहले ही बता रहा था, इन्फेक्शियस डिजीज इज ट्रीटेबल बट एंग्जाइटी इज़ एन इनक्योरेबल डिसऑर्डर. उसका तो दुनिया भर में कोई इलाज नहीं है. जी डॉक, दे आर टॉकिंग अबाउट चिल्ड्रन, ओल्डर पीपल, बट आई ऑल्सो वॉन्ट आस्क यू, प्रेगनेंट वुमेन, क्या उनका रिस्क ज़्यादा है? थोड़ा सा ऐसा है कि बजाय इसके बताऊँ कि एक कैटेगरी में रिस्क है, रिस्क इसका है कि आपका इम्यून सिस्टम कितना मजबूत है, ये रिस्क है. इम्यून सिस्टम आपका मजबूत नहीं हुआ किसी भी उम्र पर तो आपका रिस्क ज़्यादा हो जाता है. अब इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको किसी किस्म की बीमारी है जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी कम है, आपका एक लाइफस्टाइल है जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी कम है, उसमें आप कितना दिन में, बहुत मामूली चीज़ें हैं, कितना पानी पीते हैं आप, 6-7 घंटे सोते हैं क्या, आप अपना काम अपने दफ्तर में अपने काम की जगह पर छोड़ के आते हैं, आप अपना, आपकी लाइफस्टाइल क्या है, इन सब चीज़ों का इम्पैक्ट होता है आपकी इम्यूनिटी पर. अगर आप ऐसे शख्स हैं जो दिन में 16 घंटे काम करके फिर रात को 4 घंटे घर पर काम करते हैं, तो थोड़ा सा इम्पैक्ट आपकी इम्यूनिटी पर होने वाला है. Is there a way to test immunity? Yes, there is. There are very specific tests for your immunity. उसकी खून की जांच होती है, वो जांच करके उसके तरीके होते हैं कि इम्यूनिटी आपकी कैसी बढ़ाई जाए, उसका एक रास्ता है. लेकिन जो आपको ये राय दे रहा है उसको इम्यूनिटी के बारे में मालूम होना चाहिए, कैसे जांच होती है, कैसे टेस्ट होता है. अचानक से गार्लिक और विटामिन सी खाने से मतलब नहीं होने वाला. डॉक्टर, आई हैव अ कपल मोर, वन इज आई वांट टू टॉक टू यू अबाउट फूड. चिकन बहुत चीप हो गया हमारे शहर में, विच इज़ मेकिंग पीपल इवन मोर नर्वस कि वाई इज़ इट चीप, कैन वी ईट ऑल सॉर्ट्स ऑफ मीट्स, इज दिस, यू नो, इट स्टार्टेड विद
Well, you can't eat all sorts of meat. हर किस्म का आप मीट ना खाएं. वो मीट जो साफ़ है, जो आप जानते हैं साफ़ है, वो मीट जो एडिक्वेटली कुक्ड है, ठीक तरीके से पकाया गया है, और वो मीट जो स्टेल नहीं है, जो बासी नहीं है, आप ये बड़े आराम से खा सकते हैं. इसको छोड़ करके भी आप सारी चीज़ें बड़े आराम से खा सकते हैं. मीट को लेकर के कोरोना वायरस का स्प्रेड, as of this morning, there is no evidence. That's the other thing I want to ask you. There was a hoarding about pets and animals, and people started freaking. लोगों को डर लगने लगा था. Animals पर कोरोना वायरस का इफेक्ट होता है, please tell me. उसका जो आप सवाल पूछ रहे हैं मलिश का, animals के सरफेस पे, फर पे वायरस होने की गुंजाइश होती है. That is something that is still being evaluated. कि अगर आपने अपने आपका pet dog है, आपने इन्फेक्शन के समय उस पेट डॉग से संपर्क किया, उसके फर पे ऐसा बताया जा रहा है इस समय, इट इज स्टिल बीइंग इवैल्यूएटेड, कि शायद हो सकता है. मगर उस किस्म की चीज़ मैं फिर से कहूँ, अगर आपका इन्फेक्शन का कोई भी ज़रा से भी आपको गुंजाइश लगती है, तो आप सबसे दूर रहें एक 5 से 7 दिन के लिए, जब तक कि आपके सिम्टम्स चले नहीं जाते. बट ट्रांसमिशन फ्रॉम एनिमल्स टू ह्यूमंस ऑफ कोरोना वायरस, as of again this morning, there is no evidence. That is very good, because people can go nuts around animals. As of this morning, I have to tell you that this is a daily changing scenario. We are also, you know, discovering every day what this virus can do. Hum log khud hi har roz samajh rahe hain ki ye virus kya kar sakta hai. As of this morning, no, there is no evidence. Travel, doctor, should we or should we not? I don't think you can stop travel altogether. Aisa to nahi ho sakta ki aap apne sare kaam band kar dein. Aap wahan jaye jahan bilkul zaruri hai. Aap wo सारी चीज़ें आप अपने ट्रैवल में इंक्लूड करें, जिनको आपको लेकर के आपको इन्फेक्शन ना होने का चांस हो जी. मगर अगर जो ट्रैवल बिल्कुल ज़रूरी है तो ज़रूर चाहिए. ओके, सोशल डिस्टेंसिंग की बातें हो रही हैं सोशल मीडिया पर, हर जगह पर. व्हाट इज़ इट एंड इज़ इट पॉसिबल और फीजिबल हमारे देश में? हाँ, टू पार्ट्स टू योर क्वेश्चन. अगर सोशल डिस्टेंसिंग अगर आप कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिए. अगर आपको किसी से बात करना है तो आप उनको कम से कम 2 से 3 फीट की दूरी पर रखिए, अगर हो सकता है तो. Is it feasible? You'll have to try. अगर आप नई कोशिश करेंगे तो the incidence of spread तो उतना ही रहने वाला है, बढ़ने ही वाला है. अगर आप किसी के इतने करीब हैं जिनको इन्फेक्शन हुआ है, तो the chance that is going to get passed to you is pretty significant. I have a question. Can it skip me and go to someone? Like suppose if someone hugged me, okay? और मेरे जैकेट पर समझ लीजिए fluid, I don't know. मैंने जैकेट उतार के मेरी काम वाली, सपोज शी इज वॉशिंग इट और somebody else handles it or whatever, is it possible that it skips me? And theoretically yes, on paper yes. Wow. But like I said, these are rapidly changing scenarios. We'll need more evidence to say ki yes, it can skip, it can go from a third person or fourth person. That's, I was just wondering, मैं कैरियर हूँ, I didn't get it, but they'll never figure that it came from me, क्योंकि मुझे तो हुआ ही नहीं. वो that situation is possible. Whether it is actually likely or actually happening, is some I don't think we have enough information to answer your question right now, Malishka. Okay, doc, I'm going to sum this up by asking you, इस वक्त एक आम आदमी जो इस वीडियो को देख रहा है, मैं, आप जो भी हैं, do you want to sum it up for us and tell us day to day, you know, till more information doesn't come up, how do we conduct or what do we do, like, you know? आपको मैं पहले बता दूं क्या करना चाहिए आपको. सबसे जरूरी है कि आप अगर जो आपको इन्फेक्शन है तो आप उन लोगों से दूर रहें, क्राउडेड प्लेसेस से दूर रहें जहाँ पर ज़्यादा संख्या में लोग रहते हैं, उन जगहों पर ना जाएं उस समय तक जब तक आपका इन्फेक्शन ख़त्म नहीं हो जाता या आपके सिम्टम्स ख़त्म नहीं हो जाते. आपको ज़रूरी है कि आप अपना इलाज खुद से ना करें, अपने डॉक्टर से राय ले करके, संपर्क करके उस तरीके से इलाज करें. ये भी ज़रूरी है कि आप खुद से समझने की कोशिश करें कि जो इन्फेक्शन के आपको लक्षण हैं इस समय, वो क्या आपके पिछले इन्फेक्शन से मिलते जुलते हैं या उससे अलग है, उससे फ़र्क है. ये भी ज़रूरी है कि आप कम से कम 3 लीटर, अगर आप अडल्ट हैं, मैं बच्चों की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आप अडल्ट हैं तो कम से कम 3 लीटर पानी पिएं दिन में, और थोड़ा सा समय बिताएं ऐसे जिसमें आपका अपना लाइफस्टाइल उस तरीके का हो जिसमें आप इन अ हैप्पी स्टेट रहें, एक खुश मिजाज किस्म के माहौल में आप रहें. आप ना करें उसमें ये ज़रूरी है कि जो चीज़ें आपको मैसेजेस में आ रही हैं या आपको बताया जा रहा है, उन सब चीज़ों पर आप विश्वास ना करें. आपको अगर किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा जानना है तो अपने डॉक्टर से राय लें, अपने अस्पताल से राय लें, या फिर उन लोगों से आप बात करें जो जानकार हैं. आपको ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि इसको लेकर के
चिंता का विषय नहीं है, ज़रूर है कि इन्फेक्शन है। ये इन्फेक्शन को लेकर के जो चिंता है वो ज़्यादा इस वजह से है कि बहुत सारी जानकारी जो हम लोग को चाहिए वो नहीं है इस समय। तो चिंता की ज़रूरत नहीं है, आप बगैर भय के, बगैर डर के अपने रोज़मर्रे की ज़िंदगी में जो आप काम करते आए हैं वो करते रहिए, ज़िम्मेदारी से कीजिए, और जहाँ ज़रूरत हो वहाँ पर एक जानकार शख्स से अपनी राय लीजिए। I wish you all the best. तो याद रखिए डॉक्टर ओम श्रीवास्तव से मैं टच में कीप करती रहूंगी, एंड इन केस यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन सेंड देम टू मी राइट हियर। डॉक्टर आपके विश्वास पर मैं इनको प्रॉमिस दे रही हूँ कि एज यू नो न्यू थिंग्स यू विल टेल अस एंड लेट्स बीट दिस वायरस थिंग। तब तक वुड यू केयर फॉर सम हैंड सैनिटाइजर? यस, आई थिंक दैट्स अ स्प्लेंडेड आईडिया। 90.5 रेड एफएम बजाते रहो।